आज की कविता में आज भी बात पाश की और इस कविता का शीर्षक है मैं अब विदा लेता हूं। मैं अब विदा लेता हूं मेरी दोस्त, मैं अब विदा लेता हूं। मैंने एक कविता लिखनी चाही थी सारी उम्र जिसे तुम पढ़ती रह सकती। मैं अब विदा लेता हूं मेरी दोस्त, मैं अब विदा लेता हूं। मैंने एक कविता लिखनी चाही थी सारी उम्र जिसे तुम पढ़ती रह सकती। उस कविता में महकते हुए धनिया का जिक्र होना था, ईख की सरसराहट का जिक्र होना था। उस कविता में वृक्षों से चूती ओस और बाल्टी में चुए धुएं पर गाती झाग का जिक्र होना था, और बाकी जो भी कुछ मैंने तुम्हारे जिस्म में देखा उस सब का जिक्र होना था। उस कविता में मेरे हाथों की सख्ती को मुस्कुराना था, मेरी जांघों की मछलियों ने तैरना था, और मेरी छाती के बालों की नरम शॉल में स्निग्धता की लपटें उठनी थी। उस कविता में तेरे लिए, मेरे लिए और जिंदगी के सभी रिश्तों के लिए बहुत कुछ होना था मेरी दोस्त। लेकिन बहुत ही बेस्वाद है दुनिया के इस उलझे हुए नक्शे से निपटना, और यदि मैं लिख भी लेता शगनों से भरी वो कविता तो उसे वैसे ही दम तोड़ देना था। तुम्हें और मुझे छाती पर बिलखते छोड़कर मेरी दोस्त कविता बहुत ही निस्सत्व हो गई है, जबकि हथियारों के नाखून बुरी तरह बढ़ाए हैं, और अब हर कविता से पहले हथियारों से युद्ध करना बहुत जरूरी हो गया है। युद्ध में हर चीज को बहुत आसानी से समझ लिया जाता है, अपना या दुश्मन का नाम लिखने की तरह, और इस स्थिति में मेरे चुम्बन के लिए बड़े होठों की गोलाई को धरती के आकार की उपमा देना या तेरी कमर के लहरने की समुद्र के सांस लेने से तुलना करना बहुत मजाक सा लगना था। सो मैंने ऐसा कुछ किया नहीं। तुम्हें मेरे आंगन में मेरा बच्चा खिला सकने की तुम्हारी ख्वाहिश को और युद्ध के समूचे पन को एक ही कतार में खड़ा करना मेरे लिए संभव नहीं हुआ, और अब मैं विदा लेता हूं। मेरे दोस्त, हम याद रखेंगे कि दिन में लोहार की भट्टी की तरह तपने वाले अपने गांव के टीले रात को फूलों की तरह महक उठते हैं, और चांदनी में पगे हुए टोक के ढेरों पर लेटकर स्वर्ग को गाली देना बहुत संगीतमय होता है। हाँ, ये हमें याद रखना होगा, क्योंकि जब दिल की जेबों में कुछ नहीं होता याद करना बहुत ही अच्छा लगता है। मैं इस विदाई के पल शुक्रिया अदा करना चाहता हूं उन सभी चीजों का जो हमारे मिलन पर तंबू की तरह तनती रही, और उन आम जगहों का जो हमारे मिलने से हसीन हो गई। मैं शुक्रिया करता हूं अपने सिर पर ठहर जाने वाली तेरे तरह हल्की और गीतों भरी हवा का जो मेरा दिल लगाए रखती थी तेरे इंतजार में, रास्तों पर उगे हुई रेशमी घास का जो तुम्हारी लरजती चाल के सामने हमेशा बिछ जाता, टिंडों से उतरी कपास का जिसने कभी भी कोई उज्र ना किया और हमेशा मुस्कुराकर हमारे लिए सेज बन गई, गन्नों पर तैनात पिद्दियों का जिन्होंने आने जाने वालों पर भनक रखी, जवान हुई गेहूं की बल्लियों का जो हमें बैठे हुए ना सही लेटे हुए तो ढकती रही। मैं शुक्रगुजार हूं सरसों के नन्हे फूलों का जिन्होंने कई बार मुझे अवसर दिया तेरे केशों से पराग केसर झाड़ने का। मैं आदमी हूं, बहुत कुछ छोटा छोटा जोड़कर बना हूं, और उन सभी चीजों के लिए जिन्होंने मुझे बिखर जाने से बचाए रखा मेरे पास बहुत शुक्राना है। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। प्यार करना बहुत ही सहज है, प्यार करना बहुत ही सहज है, जैसे कि जुल्म को झेलते हुए खुद को लड़ाई के लिए तैयार करना, या जैसे गुप्तवास में लगी गोली से किसी गुफा में पड़े रहकर जख्म के भरने के दिन की कोई कल्पना करे। प्यार करना, प्यार करना और लड़ सकना, जीने पर ईमान ले आना मेरी दोस्त, यही होता है। धूप की तरह धरती पर खिल जाना और फिर आलिंगन में सिमट जाना, बारूद की तरह भड़क उठना और चारों दिशाओं में गूंज जाना, जीने का यही सलीका होता है। प्यार करना और जीना उन्हें कभी ना आएगा, प्यार करना और जीना उन्हें कभी ना आएगा जिन्हें जिंदगी ने बनिया बना दिया। जिस्म का रिश्ता समझ सकना, खुशी और नफरत में कभी भी लकीर ना खींचना, जिंदगी के पहले हुए आकार पर फिदा होना, जिस्म का रिश्ता समझ सकना, खुशी और नफरत में कभी भी लकीर ना खींचना, जिंदगी के फैले हुए आकार पर फिदा होना, सहम को चीर कर मिलना और विदा लेना,
बड़ा शूरवीरता का काम होता है मेरी दोस्त, मैं अब विदा लेता हूं। तुम भूल जाना मैंने तुम्हें किस तरह पलकों के भीतर पाल कर जवान किया, कि मेरी नजरों ने क्या कुछ नहीं किया तेरे नक्शों की धार बांधने में, कि मेरे चुंबनों ने कितना खूबसूरत बना दिया तुम्हारा चेहरा, कि मेरे आलिंगनों में तुम्हारा मोम जैसा शरीर कैसे सांचे में ढाला। तुम भूल जाना मैंने तुम्हें किस तरह पलकों के भीतर पाल कर जवान किया, कि मेरी नजरों ने क्या कुछ नहीं किया तेरे नक्शों की धार बांधने में, कि मेरे चुंबनों ने कितना खूबसूरत बना दिया तुम्हारा चेहरा, कि मेरे आलिंगनों ने तुम्हारा मोम जैसा शरीर कैसे सांचे में ढाला। तुम ये सभी कुछ भूल जाना मेरी दोस्त, सिवाय इसके कि मुझे जीने की बहुत तमन्ना थी, कि मैं गले तक जिंदगी में डूबना चाहता था। मेरे भी हिस्से का जी लेना मेरी दोस्त, मेरे भी हिस्से का जी लेना। ये थे पाश और उनकी कविता।